हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। फ्रेंड्स, इस समय मुश्किलों में हम सब एक साथ हैं और हम सब कोशिश कर रहे हैं कि हम लड़ पाएँ इस वायरस से। मेरे पास हम सबको बोला जा रहा है कि जिसको कफ आ रही है उससे बच के रहिए, कफ वाले मरीजों से दूर रहिए, जिसको खांसी हो रही है उसके पास मत जाइए, और खांसते समय मास्क डालिए, अगर ऐसी प्रॉब्लम है डॉक्टर से चेकअप करवाइए। क्या ये और मेडिसिन लीजिए प्रॉपर कफ के टाइम पे। ऐसा क्या हो रहा है कि खांसी से इतना डर रहे हैं लोग? एक्चुअली ऐसा नहीं है कि हर खांसी हर बुखार कोरोना वायरस है, पर द प्रॉब्लम इज़ कि जब हम खांसते हैं तो हमारे मुंह से कुछ कीटाणु निकलते हैं, और वो कीटाणु जो है वो जिस भी जगह पे आसपास में पड़ते हैं वहाँ पे कोरोना वायरस जो है वो बहुत टाइम तक, बहुत दिनों तक जिंदा रह सकता है। जो हमारे मुंह से छींटे निकलते हैं खांसते समय, उस समय, और जिस चीज़ पे वो छींटे पड़ेंगे वहाँ पे कोरोना वायरस बहुत दिन तक जिंदा रह सकता है। अगर वहाँ पे कोरोना वायरस आ गया तो हम लोगों को सिर्फ यही कोशिश कर रहे हैं कि हम लोग इस टाइम पे कोरोना वायरस से दूर रहें, कोरोना वायरस को ख़त्म कर सकें। लेकिन अगर कहीं पे ऐसा हुआ कि कोई ऐसी चीज़ जगह होगी जहाँ पे बहुत दिनों तक कोरोना वायरस रह सकता है, तो हम लोगों को वो और मुश्किल हमारे लिए आ जाएगी। हमें कोरोना वायरस को ख़त्म करना है, ऐसी कोई चीज़ नहीं करनी जिससे कोरोना वायरस जो है कुछ दिन तक उसको पनाह मिल सके। तो कोरोना वायरस को ख़त्म करने के लिए हम लोगों को क्या करना है, अगर कोई कफ है तो हमें जल्दी से जल्दी डॉक्टर के पास जाके एक बार टेस्ट करवाना है, और टचवुड ऐसा कुछ भी आपके साथ ना हो। कफ के नॉर्मल कफ हो तो नॉर्मल कफ की प्रॉपर मेडिसिन ले लीजिए, क्योंकि आपको बताया है कि उसका क्या साइड इफेक्ट होगा कफ के कारण। हमारा इन्वायरमेंट जहाँ मेरे कोरोना हमें कैसे अफेक्ट कर सकता है ऐसा नहीं है। मैं फिर से बोल रही हूँ, हर खांसी जो है कोरोना वायरस नहीं है, बट हाँ, खांसी के कारण कोरोना वायरस किसी को भी हो सकता है, क्योंकि खांसते समय जो छींटे निकलते हैं उस पे कोरोना वायरस बहुत दिनों तक जिंदा रह सकता है। सिर्फ यही रीज़न है जिसकी वजह से खांसने के टाइम पे हमें डरने की ज़रूरत है। सो प्लीज़ बी केयरफुल। आप जाके अगर खांसी है तो जल्दी से मेडिसिन ले आइए, ठीक हो जाइए, कोई ज़रूरत नहीं है वेट करने की। सो अपना ध्यान रखिएगा। जय हिंद।